ये जो बैग है इसमें हमने खुद जो किट डिजाइन की है। आज हम जब तक वन की है तो उनके बिना मैं थोड़ा सा महसूस कर रहा हूँ, तो मुझे नहीं पता इस पूरे कहाँ क्या सामान रखा हुआ फिर ढूंढना मेरे लिए मुश्किल है। तो मैं पहले यहाँ से शुरुआत करती हूँ। पहले मैं सारा सामान नहीं करता ये सब सामान इस किट में हमने तैयार किया। ये भी खुद ही बनाया, आप ऐसा ना हो आप फ्यूचर के लिए किसी बनाए होंगे। ये बड़ी किताब वाले प्रयोग की साइड कर वो करेंगे। और इस तरह की बॉल, ये बॉल नहीं मिलता इसे हम बना सकते हैं, जिससे भाप का इंजन का जो एयर प्रेशर से और चीज़ें उसको समझ सकते हैं। आप यहाँ से इससे इस तरह से उसको बना सकते हैं। ये बाजार में मिलता है क्यों, उसी पीछे सीधा पूछूँ आप। और ये खुद बनाया, ये बाजार में हमें मिला नहीं तो खुद बनाया। लकड़ी भी उसको इस तरह से डिजाइन कराया, फिर उसको काटा छेद करें, ये सारा काम मानव करता है। वही है बढ़ई मशीन मिस्त्री हमारा, उसी के हिसाब से धागे काटना। इसमें ये 100 घड़ी हम लोग बनाए एशिया में। अब तक हम लोग जो है करीब 50 के करीब 100 घड़ी बनाए में NLM संडा है। और एशिया में अब तक 50 बनी और 50 की 50 पूरे एशिया में। तो उसके लिए भी हमने हर चीज़ को एक एक चीज़ को नाप करके इसमें डिज़ाइन करा है और उसी की मदद लेकर हम एक रूम बनाएंगे जिनके हिसाब से हम ड्रॉ भी करेंगे। यहाँ पर कहाँ बनानी है ये भी सोचेंगे और प्लान करेंगे। हाँ, ये बड़ा मज़ेदार है। ये इसमें जो है वो ग्लव्स है जो आप आजकल लॉकडाउन में पहने होंगे आप, है ना, डर के बारे में पता नहीं जाकर क्या बताते हैं जगह है आपको आपका है। और ये हमने खुद डिजाइन, ये हमारी अपनी खुद की डिजाइनिंग है, मतलब पूरा दिमाग लगाया कि इसमें पूरी डिजाइनिंग करिए। आप सब लोगों को हमने ये दे दिया और ये चीज़ आपको कहीं मिलेंगी नहीं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग होती है हमारे। और बड़ी महंगी पड़ी, सबसे ज़्यादा महंगा पार्ट ये पड़ा जो हमें बनाने में, उन्हें कटवाने में, कंप्यूटर से डिजाइनिंग कराने में जो लगा। पहले हमने लकड़ी के बड़े बड़े 2015 में, इसे 5-6 साल लगे इस चीज़ को डिज़ाइन करके डेवलप करने। एक दिन में कोई चीज़ नहीं है। तो इस तरीके से चीज़ों को ये होता है। और इसको ये वाला पार्ट मैं आपको उसको दे भी दूँगा ताकि आप लोग इसे कुछ एक्सप्लेन करेंगे और समझेंगे। मैथमेटिक्स के भागों में ये सब लोग आप एक्सप्लेन करें मोमबत्ती और गुब्बारे के साथ में आप ये सब यूज करेंगे। और इस तरीके से फिर हम एक गिलास लेंगे और गिलास के साथ में हम लोग पानी को उबाला एक्सपेरिमेंट हम लोग करने वाले हैं। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके प्रैक्टिकल रूप भी करेंगे। और जो आप प्रैक्टिकल करेंगे कोशिश करेंगे कि हमको जो सामान हमारे पास में है वो आपको दे। मेरी इच्छा रहेगी कि मैं आपको दे भी पाऊँ। लास्ट वाले तो हम लोग एग्जीबिशन खुद भी लगाएंगे अपने से डिजाइन में। अभी आप क्या बनाने वाले सबसे पहले कि क्या क्या सामान निकालेंगे? बॉटल लाए आप? अच्छा, ये छोटा ग्लास वाले चलिए सब लोग लाए हैं। चलिए, तो बॉटल सब लोग लाए हैं, तो पानी के लिए बकेट भी चाहिए। काम नहीं करता है,
चलिए तब मैं यहाँ से शुरू करता हूँ जिससे मैं इजीली सब समझा सकूँ। हम लोग की सबकी लैंग्वेज में ये और इसको आपने सबने बचपन में एक काम के लिए यूज किया है ना, सब शरारत करते है ना, सब एक दूसरे का हाथ जला के देखा है ना, हाथ जरूर जलाते हैं। कागज नहीं, कागज तो बहुत पुरानी चीज़ होती है, दूसरे को टॉर्चर करना होता है ना, सुई चुभाने वाला जैसा, तो उसका हाथ जरूर एक बार जला के देखते हैं, तो ये करके हम करते हैं। तो इसमें एक चीज़ और है कि बच्चों को मोटिवेट करने के लिए आप कर सकते हैं, इस तरह से प्रोजेक्टर भी बनाया जा सकता है, मतलब या खाली बल्ब है उसमें पानी भर दीजिए, उससे भी प्रोजेक्ट बनाया जा सकता है। किसी भी चीज़ को पीछे से प्रोजेक्ट कर दीजिए लाइट डाल के, तो सामने वास्तविक और वैसा आभासी इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे मोटिवेशन करने का मतलब क्या है कि बच्चों को क्या सकते हैं, जैसे आप बच्चों के हाथ में ये देते हैं तो सबको बड़ा एक्साइटमेंट सब कि हम कर क्या, उसके लिए क्या करते हैं, उन्हें हम ये बताते हैं कि जब हम एक चीज़ को कंसंट्रेट करते हैं तो कंसंट्रेट करने के बाद सब बच्चे कंसंट्रेट करते हैं और कभी या तो कागज को जला पाते हैं या हाथ को जला पाते हैं या मजाक कर पाते हैं, जो शरारत में करते हैं। जिंदगी भी बिल्कुल इसकी तरह आपके बच्चों को कहते हैं, जैसे इसे कंसंट्रेट करा, अगर हिलाया तो आपका काम नहीं हो जाएगा, नहीं हो। अगर ये हिलता रहेगा तो आपका जो फोकस है, जो अखबार जलाना चाहते हैं, जिस लक्ष्य को लेने के प्राप्त करने के लिए हम इसे एक जगह फिक्स कर रहे हैं, वो नहीं हो। इसका मतलब ये है कि जिंदगी भी बिल्कुल ठीक वैसे ही हो। अगर हम अपने लक्ष्य टारगेट को हिलाते रहेंगे तो कभी भी आप उससे गोल को अचीव नहीं। उसके सबसे ज़्यादा अच्छे उदाहरण आप क्लास में देते भी हैं, बस मैंने एक माध्यम बनाया इसको कैसे कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को। आपने उदाहरण देखा होगा, आप कुछ माहौल से गुजर रहे हैं टीचर होने से पहले। इस प्रकार की वीडियो या साइंटिफिक एक्टिविटीज से अपडेट रहने के लिए इस चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए।